السلام علیکم ناظرین، جیسا کہ ہم نے خواتین بچوں کے بارے میں سنا اور دیکھا کہ وہ ہمیشہ یہی کہتی ہیں، کوئی تہوار ہو، کوئی موقع ہو، اس پہ ہمیشہ کہتی ہیں آؤ سکیو جھولا لے۔ وہ اس وقت بچوں کے ساتھ بھی میں نے پارکوں میں دیکھا کہ بچے اور خواتین کی بڑی تعداد موجود ہے، تو ہم آج ان سے بات کرتے ہیں عید کا تیسرا روز انہوں نے اپنی فیملی کے ساتھ کیسے گزارا، تو بچے ہمیں بتائیں گے کہ انہیں کتنا مزہ آ رہا ہے، کیا ان کی فیلنگز ہیں، تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ اچھا بیٹا، آپ کو کیسا لگا عید کا تیسرا روز ہے، آپ پارک میں آئے ہیں، کس کے ساتھ آئے ہیں، کیا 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 آپ نے؟ جھولے خوب لیے، بہت زیادہ لیے، تو آپ نے کیا بہنوں کو کیا بتایا، کیسے ایم ایس دیکھو ایسے دیکھ ایم ایس عید اچھی گزری، عید ختم کر رہی ہے، جیسے کہ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں، اس وقت جناح باغ جسے لارس پارک بھی کہا جاتا ہے، یہ اس وقت تمام فیملیز وہاں پر اپنے بچوں کو لے کر تفریح کے لیے آئے ہیں، جس میں جھولے ہیں، کھانے پینے کا اہتمام کیا گیا ہے، انہوں نے اپنے کھانے کے لیے تمام چیزیں ساتھ آج کوکنگ کر کے ساتھ لے کے آئے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں جیسے کہ بچے اور بچیاں خوب کھا پی رہی ہیں، ہلا گلا کر رہی ہیں اور بہت ہی اچھا محسوس کر رہی ہیں۔ جی پارک میں بچوں کو تفریح کے لیے لے کر آئے ہیں، ابھی ہم ادھر یہ قائد اعظم لائبریری میں آئے ہیں، ابھی چڑیا گھر جائیں گے اور یہ کچھ جگہ ہیں، کھانے پینے کا اہتمام کر کے لائے ہیں۔ ہاں جی، کھانے پینے کا خوب کھایا پیا سب نے، پوری فیملی نے، کیا کھایا؟ کھانا چھانا کھایا، چاول بنا کے لے کر آئے تھے اور چاول وغیرہ بنا کے لے کے آئے، کڑھائی گوشت وغیرہ بنا کے لے کر آئے تھے، ابھی وہ نیکسٹ مطلب جب کہیں اور جائیں گے بچے بھوک فیل کریں گے۔ تو اپنے دیکھنے والی ناظرین کو آپ کیا میسیج دیں گے عید کے حوالے سے، مبارکباد؟ ان کو مبارکباد دیں گے، انہیں کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایسی ہزاروں دن سے دیکھنے کی نصیب کرے اور امن کے ساتھ، امن کے ساتھ۔ تھینک یو۔ آج عید کا تیسرا روز ہے، ہم اپنی فیملی کے ساتھ باغ جناح آئے ہیں، ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے، تو ہم عید کو پورے بھرپور طریقے سے سیلیبریٹ کر رہے ہیں، کھانا بھی ساتھ لائے ہیں تاکہ جتنا ہو سکے اتنی عید سیلیبریٹ کر سکے۔ عید ہی ختم ہوگی ابھی ہے؟ جی نہیں، ابھی رہتی ہے تھوڑی سی۔ ہم بارش میں آئے ہیں، بہت مزہ آ رہا ہے یہاں پہ، موسم بھی اچھا ہے، ہم پوری فیملی کے ساتھ آئے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، بچے انجوائے کر رہے ہیں، جھولا جھول رہے ہیں، بہت مزہ آ رہا ہے، اور ہم سب کی طرف سے سب کو عید مبارک۔
हम स्पेशली आज बच्चों के लिए इधर आए हैं। बच्चे बहुत जिद कर रहे थे कि हम इस लेके जाए लेके जाए, लेकिन अच्छा लग रहा है यहाँ बच्चों को आके, बहुत इंजॉय कर रहे हैं सब, झूले ले लेके मजे आ रहे हैं, कभी वो कभी ये कभी ये, बहुत इनको अच्छा लग रहा है। और तमाम पाकिस्तानी फिल्म बारे हम स्पेशली यहाँ जनाब पार्क में आए हैं बच्चों को तीसरे दिन को लेके, वो इंजॉय कर रहे हैं बच्चे यहाँ पर आ रहे हैं। और देखने वाले सभी लोगों को मेरी तरफ से ईद मुबारक। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम अनिशा कशिफ है, मैं यहाँ आ जाई हूँ पार्क में इंजॉय करने। हम यहाँ बहुत इंजॉय कर रहे हैं, बहुत हैप्पी हैं। हमारे पापा हमें यहाँ लेकर आए, आज ईद का तीसरा दिन है, तो हमने कहा आज चलते हैं पार्क में इंजॉय करने। तो यहाँ बहुत सारे झूले हैं, हम यहाँ पर बहुत हैप्पी हैं। गर्मी बहुत है लेकिन हमें फील नहीं हो रहा है, इंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि इसलिए हम बहुत हैप्पी हैं कि हम इस पार्क में आए हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। आज तीस ईद का तीसरा रोज तीसरा दिन है, और हमें आज बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। हम पार्किंग में आए हैं, झूले लिए, शॉपिंग में बहुत ज़्यादा मज़ा आया, कोल्डिंग भी खाना वगैरह खाया, और अब झूले का जा रहा है, इतना मज़ा आ रहा है हम आपको बता नहीं सकते, बहुत ज़्यादा मज़ा आया। अस्सलाम वालेकुम, मेरी तरफ से तमाम दोस्तों को ईद मुबारक, ईद का तीसरा दिन मुबारक। आज हम समय दोस्तों के साथ पार्क में आए हैं, बच्चे साथ आए हुए हैं, बहुत इंजॉय हो रहा है। गर्मी तो गर्मी इतनी है कि ज़रा फील नहीं हो रही, बस ये है कि इंजॉय करते रहे। ईद का तीसरा दिन है, बहुत मज़ा आ रहा है। हुकूमत ने महंगाई भी तो की हुई है, बट हमें कोई बात नहीं, ईद का तीसरा दिन है, मम्मा पापा ने खूब ईदी दी हुई है, जाएँ बच्चों इंजॉय करके आएँ। सो हम लेट्स इंजॉय, मेरी तरफ से ईद मुबारक। हम यहाँ आज ईद का तीसरा रोज़ है, और हम सब अपनी फैमिली के साथ यहाँ पर आए हैं। यहाँ पर बहुत सारे झूले हैं, लोग बहुत सारा खाना लेकर आए हैं और इंजॉय कर रहे हैं, और बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। हम लोग काफ़ी मैच वगैरह भी कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा खेल भी रहे हैं, पिक्चर्स बना रहे हैं हम लोग एक दूसरे की, तो बहुत इंजॉय कर रहे हैं। मेरे तरफ से पाकिस्तान जिंदाबाद। जी जैसा कि आप देख रहे हैं नाज़रीन, बच्चे बहुत खुश हैं पार्क के अंदर, ईद का तीसरा रोज़ है, और वो झूलों की मस्ती में अपने खुद मगन होकर लगे हुए हैं। उन्हें कुछ भूख और प्यास का कोई अंदाज़ा नहीं है, लेकिन उनके बड़े उनके लिए तमाम कर कर लाए हैं। आपने देखा होगा कुछ लोग बैठ के खाना खा रहे हैं, इसी तरह ही बच्चों की जब बारी आती है, जब थक जाते हैं तो उनको खाने में शामिल कर लेते हैं। कहाँ
कहाँ से आप लोग आए हैं? कहाँ से आए हैं? कहाँ से आप लोग आए हैं? तो आप वहाँ पार्क और भी हैं, लेकिन आपने यहाँ जिन्ना बाग को मुंतखब किया, इसकी कोई खास वजह? ईदी है या खत्म हो गई? ईदी खत्म होने वाली है, आजकल तो सिर्फ क्लास है इसका, लेकिन सबको मैं आप भी इंजॉय करें। अपनी बेस्ट फ्रेंड को ईद मुबारक बोले। अपनी बेस्ट फ्रेंड को ईद मुबारक देना चाहती हूँ। और पाकिस्तान रईस शरीफ, जोर से रईस शरीफ। ये मेरे पापा ने दिया गरम जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान। राज गली से चले बोले राज।
अमीर अली आजम मेरा नाम इनवार है। हम ईद के इधर आए हैं, बहुत इंजॉय कर रहे हैं, यहाँ बहुत मज़ा आ रहा है और मौसम भी तकरीबन ठीक है और बच्चा इंजॉय कर रहे हैं, यहाँ बहुत मज़ा आ रहा है, यहाँ पर बच्चे भी बहुत खूब खूब इंजॉय कर रहे हैं। इधर तीसरा दिन उनका बहुत मज़ा आ रहा है और खा भी रहे हैं और उसके अलावा बहुत इंजॉय आ रहा है। मौसम वेदर भी बहुत अच्छा है और बहुत मज़ा आ रहा है। कहाँ से आए? हम यहाँ पतौली से आए हैं और यहाँ पर पूरी फैमिली के साथ आए हैं, बच्चे दो तीन फैमिली आई हैं और पार्टी बहुत अच्छा इंजॉय कर रहे हैं। दिन है, बहुत इंजॉय कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है, मौसम भी अच्छा है, खूब इंजॉय कर रहे हैं, बच्चे साथ हैं, खा भी रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, पानी पी रहे हैं, बहुत लुत्फ उठा रहे हैं। बड़ा शौक है कल कुछ किया लगा आपने तो जी नाज़रीन, जैसे कि आपने आज देखा, हमने पार्क के अंदर जो फैमिलीज़ आई हैं उनसे बातचीत की है, उन्होंने अपने जो बच्चों के साथ जो अपना ईद का तीसरा दिन गुजारा है बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने सेलिब्रेट किया, खाने भी खाए, उन्होंने गपशप की है, झूले बच्चों ने बहुत ज़्यादा लिए और उनके बड़े जो है ना वो सिर्फ पैसे ही स्पेंड करते रहे और बच्चे इंजॉय करते रहे। मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह ऐसे ही खुशियाँ बांटते रहेंगे और ये चाँद सितारे हमारे जो हैं इन्हीं से ही दम जो है ना रौनक है दुनिया में। तो हम आखिर में प्रोग्राम इजारे ख्याल में आज इजाज़त चाहेंगे, अली कामरान दिल को इजाज़त दीजिएगा, अगले एपिसोड में दोबारा इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू।